Ali Ahmed and I hail from Punch. I'm currently a third year student at National University Delhi. My question to you is, if supposedly I want to pursue my civil services prep, but while I do it, I have to put my degree in abhisin, and as I take you from your example of missing the bus, I think I might miss the bus to capitalize on my undergrad degree. So if you could just suggest, how can we tackle such issues? So are you doing your undergrad at the moment? Right. So undergrad, what are your subjects? I'm currently pursuing BLLB. BLLB. So good. Look, if you look at the subjects or maybe the courses of study in law degree, there's a lot of overlap in what is being asked in the exam tomorrow and what you're studying. So at least that part you perfect. That part you make, and nobody stops you at the same time from preparing on the current affairs section. You should, in any case, as a lawyer, you need to have a wider knowledge. Tomorrow in the court, you are expected to be very eloquent and articulate, isn't it, before the judge. Only those lawyers finally make the mark who can convince the judge with their arguments. So at least improve your public speaking till then, improve your language, improve your writing. There's a lot of overlap between the exam and undergrad degree. Yeah, please. I'm not preparing for UPSC for the past 3 years, but today I'm not here for the graduation of UPSC. I still remember that when you qualified the UPSC 2010, and my father brought you a photograph and pinned that in your room. For the 9 years constantly, I used to look at your photo as a role model. But the time when it was about, I didn't have courage to ask this question here, but as you mentioned about your journey and experience, so I thought that I should ask this. In 2019, it was 2020, when the school, that poem which you recited at the party launch, I was there. And at that time, till those 9 years, I used to look at you as a role model every day. Just I would go and crack your UPSC, come back to home, and I would serve my people. But that day when you said that UPSC wasn't a better way to serve my people, my perspective was different related to UPSC. That day, somehow, I don't know why, but I blindly trusted your ideology. I thought that, yes, this is what it is. Sir has experienced something, that's why UPSC is not the option, and I used to be beside you in every rally, wherever it was. And in every gathering, whenever they came the name of Shah Faisal, I'm so hardcore fan of your personality. I don't know why I'm so hardcore fan of your personality, that whenever in friend circle, they have started a debate about Shah Faisal, about UPSC, about administration. I used to defend it, I used to answer every question, but there are a few questions which I was never able to answer. And I have told them that I will today come with the answer. So the question is that many people today wanted to come here. I swear there are hundreds of people in Jamia Millia Islamia from Kashmir. They are doing their PhD. They wanted to come here in your center, but there are a few questions which were always left unsaid. I am asking those questions here. So as I looked at you 9 years as a role model for my UPSC journey, and at that time I had an option to come to Jamia Millia Islamia and prepare for my UPSC. But at that time, what Shah Faisal said is that UPSC is not the option. I changed my mind. Yeah, that's not the way which I thought it should be to serve my people. And when you started that party, I was besides that there. I remember your every speech. I remember everything. But then after 2 years, you came back that UPSC is open. Get to the question, please. I'm just getting to the question. This is He's asking on behalf of a lot of people. So I'm asking on behalf of 100 people who would have been there right now, so let me ask it. So sir, I'm asking that for 9 years I looked at you as a role model, then a few things changed, then you came back into the administration and you said that this was just an experience of my life. So just as someone who has considered you as a role model, didn't your experience of life affect the way I think about the UPSC and the things? I will tell you. So one is that I have always believed that UPSC is one of the ways to bring change, which I told you, if you look at all the speeches which I have made in the last 12, maybe 14 years of my life, UPSC is just one of the ways to do it. It is definitely not the best way. There are still, while I'm an officer today, what does society need more? Does it need more of professors, scientists or officers? If you go to West, you will not find any ideas. The societies do not work that way. The governments are not visible at all. People do not have career civil servants. People have highly specialized specialists who are running the
running the country. You will have a municipality, it will be run by an urban development expert. You will have the health department, it will be run by the topmost medical doctor of the country, right? So, but in our system, we still feel that IAS, IPS does give us an opportunity to work. But I still maintain that this is not the best opportunity. If you are actually wanting to go into the sciences, you want to go into, these days a lot of people want to go into the immunobiology, which is like development of the vaccines and all that. I mean, what do we need more? Do you think we need more of, when the COVID was happening, do you think we need more of IAS officers or vaccine developers? We obviously need more of vaccine developers. Do we today need more of scientists or IAS officers? तो आज हम यहाँ पे इंडिया इस्लामिक सेंटर के अंदर एक इंट्रैक्शन कम काउंसलिंग प्रोग्राम के लिए आए थे, जहाँ पे ग्रेट पर्सनालिटीज़ केम टुगेदर एंड इन्होंने हमें बताया कि किस तरीके से कुछ चीज़ें जो हम परसीव करते हैं हमारे लिए मुश्किल हो सकती हैं, हाउ कैन वी सॉल्व दोज इश्यूज एंड किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं देश की उन्नति, प्रगति और विकास की तरफ वी कैन कॉन्ट्रीब्यूट. आई फील इनरिच्ड अबाउट द इंफॉर्मेशन आई हैव गॉट यहाँ पे. आज का इंट्रैक्शन सेशन वॉज नॉट ओनली टू गिव यू सम मोटिवेशन, बट इट ऑल्सो हेल्प अस गेन लिटिल प्रैक्टिकल स्किल्स लाइक शाह फैसल सर मेंशनड हाउ यू कैन डेवलप स्किल्स एक्सेट्रा. सो आई थिंक इट वॉज एन ओवरऑल अ वेरी गुड एक्सपीरियंस. मेरे ख्याल से क्योंकि ये सेशन बना ही उन लोगों के लिए था जो जम्मू से दिल्ली आए हुए हैं, तो यहाँ पे ऑब्वियसली बहुत सारे दिल्ली के अंदर अलग कल्चर के लोग मिलते हैं. यू गेट अकस्टम टू अदर कल्चर्स, यू लर्न, यू गेट एक्सपोजर. तो आज वही सिलसिला यहाँ पे भी जारी रहा और हमें बताया गया कि कितना ज़रूरी है कि हम बाकी कल्चर्स के साथ मिलके आगे बढ़े, क्योंकि उससे हम ना अपने जो शेल के अंदर है, द सर्म कोट अनकोट शेल वर्ड विच वॉज यूज, हम उस शेल के अंदर ना रहे हैं और इंट्रैक्शन करके बाकियों से भी मिलके हम सब साथ में बढ़े और इसी से हमारी भी फ़ायदा होगा. आज जो प्रोग्राम इंट्रैक्शन प्रोग्राम कश्मीरी यूथ के साथ में था, इसकी शुरुआत है, क्योंकि जिस तरह से ये प्रोग्राम जो है कश्मीरी के द्वारा ही किया गया तो बायदी कश्मीरी था और मुझे यकीन है कि आने वाले दिनों में खुद ब खुद कश्मीरी स्टूडेंट जो चाहेंगे कि इस तरह का इंटरेक्शन प्रोग्राम अलग अलग मरहले में उनको करना चाहिए. जैसे इंडस्ट्रियलिस्ट है, एंटरप्रेन्योरशिप के लिए इंडस्ट्रियलिस्ट के साथ में भी इंटरेक्शन प्रोग्राम होना चाहिए. आज क्योंकि गवर्नमेंट के हिसाब से मैं माइनॉरिटी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के मेंबर के तौर पे था, शाह फैसल सर थे. मैं चाहता हूं कि जो स्टूडेंट को प्लेटफॉर्म तभी मिल सकता है जब डिफरेंट एस्पेक्ट्स पे, कभी उनका इंडस्ट्रीज़ के साथ हो, कभी पॉलिटिशियन के साथ भी इंटरेक्शन हो. इस तरह की इंटरेक्शन से, आपसी बातचीत से ही इनके जो भी मामला थे वो हल हो सकते हैं. और आज कैरियर काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी आज क्वेश्चन उनसे पूछे गए उनके सबके जवाब भी दिए गए और इनको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है. आने वाले दिनों में वो भी राष्ट्रीय जो फलक है उस पर यहाँ के कश्मीरी बच्चे भी वो आगे आए और उनके भी देश के लिए कंट्रीब्यूशन हो, उसके लिए वो मेहनत करेंगे, क्योंकि उनके अंदर पोटेंशियल है. उस पोटेंशियल को कैसे वो निखार सकते हैं, उनको डायरेक्शन कैसे मिल सकता है, वो गोल को कैसे अचीव कर सकते हैं, उसके लिए बहुत अच्छी चर्चा हुई है, आज बातचीत हुई है और बातचीत में ये शुरुआत है. आने वाले दिनों में इस तरह के प्रोग्राम जो है और कंडक्ट किए जाएंगे. आज ऐसे सूरत हाल तो मैं बोलूँगा कि नहीं है, कहीं कहीं पर इस तरह के हालात अगर है तो उसके जिम्मेदार कौन है, उसको एक बार समझने के लिए भी आज बातचीत हुई है कि हम एज ए कश्मीरी स्टूडेंट भी उनके साथ भी डायलॉग करें कि हमारा किरदार क्या है, हम चाहते क्या है. और हम हिंदुस्तानी पहले भी थे, आज भी हिंदुस्तानी और आगे भी हिंदुस्तानी बनकर रहेंगे. हम एक सभी हिंदुस्तानी होने के नाते जितने भी कल्चरल एक्सचेंज में कहीं ना कहीं कुछ दिक्कत हुई है, शाह फैसल साहब ने कहा कि हम थोड़ा बातचीत लोगों से उस लेवल में अपने बातचीत नहीं कर पाते हैं. हम कश्मीरी होने के नाते जो दूसरे रियासत है जहाँ पर भी हम पढ़ने जाते हैं, चाहे साउथ में जाए तो वहाँ चाहे तमिल हो, तेलुगु हो या दूसरे लोग, जो उनसे भी बातचीत करें, उनके साथ मिलकर बैठे और कश्मीरी क्या है और कश्मीरी स्टूडेंट होने के नाते उनका क्या किरदार है उनके सामने रखने के लिए कोशिश करें. क्योंकि जब कश्मीरियों के बारे में जब वो जानेंगे, उनके किरदार के बारे में जानेंगे, उनके करेक्टर के बारे में जानेंगे, तो इस तरह की अगर कहीं पर दिक्कतें आ रही हैं तो मुझे यकीन है कि इसके लिए एक रोल मॉडल जो है वो कश्मीरी ही हो सकता है. और आने वाले दिनों में अगर इस तरह के प्रॉब्लम जो है उसको सोसाइटल लेवल पे भी देखने की ज़रूरत है. आज क्वेश्चन आए हैं, हम लोग भी इसको देख रहे हैं कि उनको एक अच्छा बेहतर जो है कल कैसे मिले, उनको किसी तरह की दिक्कत ना हो. वो कहीं भी किसी रियासत में जाते, उनको एक भारतीय होने के नाते उनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है उनको पढ़ने का, उनको आगे बढ़ने का, और उसको उस राइट से कोई ये नहीं कर सकता है.
तो उसको भी मिलजुल कर उसको बातचीत करके इस मरहले का इसका भी रास्ता हम लोग निकाल सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल टॉकिंग अबाउट द प्रोग्राम, इसका मेन मोटिव ये था जो यूपीएससी एस्पिरेंट्स हैं उनको थोड़ी सी काउंसलिंग मिल जाए। जैसे कि हम सबको पता है कि शाह फैसल सर जो है उन्हें 2010 में AIR 1 लिया था, जो कि बहुत बड़ी बात है। तो हमें यही रेलिवेंट लगा कि अगर वो आएंगे और बच्चों को गाइड करेंगे, जो कि हमने देखा भी उन्हें गाइड भी किया, हर किसी के क्वेश्चन का आंसर भी दिया बहुत पॉजिटिव तरीके से, तो प्रोग्राम तो सक्सेसफुल था और उसका मोटिव भी सक्सेसफुल हो गया अलहमदुल्ला। एंड कमिंग ऑन द सेकेंड क्वेश्चन के दिल्ली में आपको कैसा लग रहा है, राइट? दिल्ली में मुझे बहुत अच्छा लग रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। स्टार्टिंग में थोड़ा थोड़ा डिफरेंसेस होते हैं क्योंकि हर किसी के उसमें। और तीसरा क्वेश्चन आपका ये है कि मुझे बाकी कम्युनिटी के लोग कैसे ट्रीट करते हैं देखते हैं। तो कुछ लोग बहुत वर्स्ट होते हैं बट कुछ लोग एट द सेम टाइम बहुत अच्छे होते हैं। अब मुझे लगता है कि बुरे वालों से हमें दूर रहना है, अच्छे वालों से हमें बना के रखना है। बात ये भी की गई कि यू नो कश्मीरी स्टूडेंट जो है उन्हें मुश्किल होती है एकोमोडेशन यू नो ढूंढने में, आपको कभी ऐसा फील हुआ या क्या आप इस पॉइंट से सहमत हैं? मुझे ऐसा बिल्कुल फील होता अगर मेरे यहाँ कोई नोन ना होते, बट बिल्कुल जहाँ मैंने फ्लैट लिया उन्होंने मुझसे खुद कहा कि अगर आपकी जान पहचान ना होती तो हम किसी कश्मीरी को फ्लैट नहीं देते। तो या इट्स ट्रू कि ये ऐसी थोड़ी मेंटालिटी बन चुकी है, बट मेरे हिसाब से आज की जो यूथ है J&K की वो ये चीज प्रूव कर रही है कि वो मेंटालिटी गलत है। How what will you suggest to the Kashmiri youth, how we can rectify this image? To get yourself more intellectual, to know the reality. You think Kashmiris are not intellectual? No, they are. But the point is ki reality jaane. Ab wo jo mentality pehle wali thi wo, and it's not only about Kashmiris. I'm so sorry to say, but it's all about Jammu and Kashmir. Okay? So it's all about pura Jammu and Kashmir, aur wahan ke har bacche ko problem aati hai. Sirf main to hoon bhi nahi Kashmir se. How can we rectify? मैं यही कहूंगी कि हमें रियलिटी देखना चाहिए और हमें पढ़ाई करनी चाहिए जो असल में, क्योंकि बुक से ही हमें पता चलता है और एक्सपीरियंसेस से। बट बुक्स भी कभी कभी होता है ना कि कहते हैं कि सिर्फ किताब ही कीड़ा नहीं होना चाहिए, तो हमारे एक्सपीरियंसेस भी होते हैं और हम बाहर निकले तो मुझे लगता है कि अल्टीमेटली जब हम बाहर आए तो जो हमारा एक्सपीरियंस है वो असल होगा और हम जो सीखेंगे वो सही होगा, तो हम खुद सीख के आगे बढ़ जाएंगे। मैं देख भी रही हूँ कि हम बढ़ भी रहे हैं आगे, तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई उनको बहुत खतरनाक वाली टिप चाहिए कि तुम आगे जो है। प्रोग्राम का जो आज हमने इंडियन इस्लामिक सेंटर लोधी रोड न्यू दिल्ली का करने का जो मकसद था वो यही था कि जो दिल्ली में सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में जो ज़ेर तालीम हैं जम्मू कश्मीर के नौजवान, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटीज़ में हो और किसी और भी फील्ड में काम कर रहे हैं, उन सब तालिब इल्मों को, उन सब नौजवानों को एक ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ देना कि वो एक प्लेटफॉर्म पर आके डिस्कशन कर सकें, अपने कैरियर के बारे में बात कर सके, तरह तरह के सवाल हो सके। और देखा होगा कि आपने आज के इस प्रोग्राम में जैसे शाह फैसल साहब को तरह तरह के सवाल आए, जिस तरह का उनकी जर्नी रही है, तो उनकी सारी जर्नी इसके बारे में हर किसी ने सवाल किए, उन्होंने जिस तरह से कोशिश की उन्होंने जवाब देने की। साथ ही में हमारे माइनॉरिटी कमीशन के एजुकेशन के जो मेम्बर हैं प्रोफेसर शाहिद अख्तर, जो पूरे मुल्क के अंदर जो माइनॉरिटीज़ के जो इश्यूज़ हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तक जो पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो मैं डॉक्टर नसीब अली हूँ, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में पढ़ाई पढ़ाता हूँ और मेरा ताल्लुक भी जम्मू कश्मीर के जम्मू से है। तो मेरी कोशिश थी जो मैंने अपने एज ए स्टूडेंट्स जो हम लोगों ने फेस किया, ताकि हमारे बच्चे जो हैं इस तरह को फेस ना करें और नया डिस्कस करके हम किस तरह से इस मुल्क की तरक्की के लिए, अमन के लिए, अपने जम्मू कश्मीर के लिए काम कर सके, कोई सब चीज़ें हमारे लिए क्या। एट प्रेजेंट आप सर, आपका तजुर्बा है यहाँ पे, तो कश्मीरी स्टूडेंट्स को क्या मैसेज देना चाहोगे, किन चीज़ों पे वर्कआउट करने की जरूरत है? जिस तरह से बहुत सारे बच्चों के सवाल ऐसे आए कि कश्मीर के बच्चे हैं, हम लोगों की आइडेंटिटी पे बहुत सवाल होते हैं कि भाई आप कहाँ से हो, हम मिलजुल नहीं सकते बाकी लोगों से, ऐसा भी नहीं है। हम लोगों को अपनी आइडेंटिटी खुद बनानी है, ये मुल्क हमारा है, ये वतन हमारा है, हिंदी हमारी है। हम लोगों को सबसे पहले जैसे सर ने कहा कि पहले एक्सेप्ट करना सीखना चाहिए, जब एक्सेप्ट कोई करता है तो हम लोगों को बताना है कि ये मुल्क हमारा है, ये वतन हमारा है, हम भी इस वतन के दुश्मन नहीं है। इस मुल्क की तरक्की के लिए हमारे फोर फादर्स ने भी बहुत कोशिश की है इस मुल्क को तरक्की के लिए काम करने के लिए, और हमारे नौजवानों को भी पॉजिटिव है। आज देखा होगा कि जम्मू कश्मीर के बच्चों ने आके स्टेज पे बोला, अपने प्रोग्राम का पूरा एहतमाम किया, सवाल किए, तो ये कोई गलत बात नहीं।
कोई सवाल तो कोई कुछ भी हो सकता है, आगे भी ऐसे प्रोग्राम होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये आज हमारा आगाज है, काम नहीं है, हम कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में अगर आज 250-300 तालिब इलम यहाँ इकट्ठे हो सके, आने वाले टाइम में 1000 की तादाद में हो और भी हमारे जो नौजवान हैं हमारे जम्मू कश्मीर के अलग अलग फील्ड्स के, वो लोग भी आएंगे, अपने सवालों के जवाब भी देंगे और सुनेंगे और बेहतर से बेहतर हम अपने जम्मू कश्मीर और भारत को कैसे बनाएं इसके लिए काम करेंगे। बहुत शुक्रिया।